ये देखो छोटा छोटा तोता भी है। अरे बाप रे, एक और ग्रीन कलर का पैरट दोस्तों। तो ये देखो डॉक्टर साहब, और ये क्या, अरे बाप रे ये देखो। ओहो, ये क्या है दोस्तों, ये तो ट्रैंक है। अरे बाप रे, ये देखो कैसे शूट कर रहा है। अरे बाप रे ये देखो। ओहो, ये तो न्यू व्हीकल है। वाह, ओहो। और देखेंगे दोस्तों आगे कहानी में क्या होता है। ये देखो हमारा छोटा पैरट, और ये देखो हमारा फिश। ओहो, ये तो मछली जल की रानी होती है दोस्तों। और ये देखो, ओहो, चिंटू चिंकी की मम्मी। अरे बाप रे, और ये देखो दोस्तों, ओहो, ये तो पांछी है। और देखो इतने सारे नए नए खिलौने। और ये क्या हो बेबी, ओहो चिंटू को क्या हो गया है। अरे बाप रे, इसको तो सुई लगा हुआ है, लग रहा है इसका तबीयत खराब है। ओहो, ये तो देखो, ये तो बोतल चढ़ रहा है। चलो हटाएंगे दोस्तों, ठीक है। ओहो, और ये देखो चिंटू चिंकी की मम्मी, चलो इसको यहाँ पे रखेंगे। और ये देखो, वाह, ये देखो चिंटू खुश हो गया। ओहो डॉक्टर साहब, ओहो डॉक्टर साहब, क्या हो गया है बच्चे को। अरे बाप रे, इसका बुखार चेक करना पड़ेगा। चलो ये देखो, ओहो थर्मामीटर है। अरे ये लो लगाओ चिंटू, देखे। ओहो ये देखो, वाह, अरे बाप रे, ये तो बुखार है इसको। चलो, ओहो इसको दवा देना पड़ेगा दोस्तों। तो ये क्या है, अरे बाप रे, ये तो सुई है। ओहो, ये तो सुई लगाना पड़ेगा। अरे ये तो बहुत चिल्लाएगा चिंटू। अरे अरे नहीं नहीं नहीं, ओहो ये देखो, वाह, ये देखो चिंटू को सुई लग गया। डॉक्टर साहब और क्या चाहिए चिंटू को। ओहो, इसको तो दवा देना पड़ेगा। ये लो दवा चिंटू, और खाते रहना। ये देखो खुश हो गया चिंटू। और ये देखो चिंटू चिक्की की मम्मी भी खुश हो गई। ओहो, वाह, डॉक्टर साहब को कुछ देना पड़ेगा। चलो चाय देते हैं दोस्तों, चलो ये लो। ओहो, वाह, ये देखो दोस्तों, दोनों में चाय हमने डाल दिया। और चलो यहाँ पे रखेंगे। और ये देखो, ये एक और चाय इसकी मम्मी को देंगे। चलो ये लो। ओहो, इसकी मम्मी नहीं ली, ये तो चिंटू ले लिया। अरे बाप रे, और ये देखो चिंटू की मौसी भी है। ओहो मौसी, मौसी क्या कह रही हो। ओहो चिंटू ठीक हो गया। अरे कोई दिक्कत नहीं, चिंटू ठीक हो गया है। अरे मौसी क्या बोल रही हो। ओहो ये देखो चिंटू को, ओहो ये चाहिए। अरे बाप रे, ये देखो दोस्तों केक। चलो चिंटू को देंगे, चिंटू ले लो। अरे चिंटू नहीं खा रहा है। चलो मौसी तुम ले लो, चलो दोस्तों।